जय श्री राम। तो सुबह उठते ही हम चल दिए फुटबॉल खेलने। उसके बाद हमने करी थोड़ी डेड लिफ्ट, स्क्वाट, करी हैंड स्टैंड प्रैक्टिस, दोनों की दोनों हैंड स्टैंड प्रैक्टिस है। उसके बाद हमने करा स्ट्रेच, फिर किया योगा और लास्ट में पिया हमने प्रोटीन। उसके बाद शाम के वर्कआउट में सबसे पहले हमने 1 टच खेला वार्म अप में। उसके बाद हमने कर दिया मैच स्टार्ट। उसके बाद घर में आने के बाद हमने करी क्रंचेस, उसके बाद साइड ऑब्लिक एक्सरसाइज और ये रही शाम की कंडीशनिंग। फिर हमने खाए दही आलू रोटी। जय श्री राम।